हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि अगर आपकी फ़ोन की हालत ऐसी हो गई है तो आपको उसको ऐसी करने में कितना पैसा लगेगा। तो जैसे कि आपने मेरा थंबनेल देखा है कि मेरे ऑनर 9 लाइट की हालत कैसी हो गई थी और मैंने उसको बनवा लिया है, पर उसका कैमरा अभी तक नहीं आया है क्योंकि वो सर्विस सेंटर में ही मिलता है और मुझे 1 महीने के बाद देंगे, उन्होंने ऐसा कहा। तो फ्रेंड्स, ये रहा ऑनर का वो फ़ोन जिसको मैंने बनवा लिया है। और जब मैंने इसको बनवा लिया उसके 4 दिन के बाद ये देखिए, बस एक बार ये फ़ोन गिर गया मेरे हाथों से और ये फूट के ऐसा हो गया इसके कैमरे के ऊपर टॉप की। तो आपने इसकी पहले की हालत देखी थी कि कैसी है, वो थंबनेल में मैंने आपको दिखा दिया हुआ था। तो फ्रेंड, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, इसकी डिस्प्ले पूरी की पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो चुकी है और आधी डिस्प्ले काम कर रही थी। और इसका यहाँ पे आप बैक देख सकते हैं, कैमरे की तरफ से पूरी डिस्ट्रॉय हो गई। इसका कैमरा, ड्यूअल कैमरा दोनों की दोनों ही पूरी की पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो चुकी है। और फ्रेंड्स, जब मैंने इसे बनवाया तो मैंने इसे जितने में ख़रीदा था मुझे उसका आधा प्राइस लग गया उसे बनवाने में। मैंने इसको इतने में लिया था। तो फ्रेंड्स, मैं इसमें कितने पैसे लगे मैं इसको आपको बताऊंगा। तो चलिए चलते हैं फ़ोन की तरफ। तो फ्रेंड्स, इस फ़ोन के डिस्प्ले के बारे में जब मैंने इसके सर्विस सेंटर में पूछा तो उन्होंने कहा कि डिस्प्ले की आपको 3000 से 3500 तक की पड़ेगी और जो इसका बैक पैनल है 1000 का पड़ेगा। और ये जो कैमरा है, बैक कैमरा ड्यूअल कैमरा है इसका 13 और 2 मेगापिक्सल का, इसका 1000 रुपीज़ पड़ेगा। तो मैंने लोकली पूछा तो इसके डिस्प्ले 2000 की मुझे पड़ी, तो मैंने इसमें लगवा लिया है। हालांकि इसमें ब्रांडिंग नहीं है ऑनर की, बट ये काम अच्छे से करता ही है। फिंगरप्रिंट सेंसर भी काम अच्छे से कर ही रहा है। और बैक पैनल मुझे 1000 का पड़ा, जो कि मैंने ऑनलाइन मंगवाया था। और आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ से ये डैमेज हो चुका है। बस एक बार मेरे हाथों से ये गिर गया था और ये डैमेज हो गया। तो अगर आपके हाथों से अगर फ़ोन बहुत गिरता है आपका, तो मैं आपको यही बोलूँगा कि आप ये फ़ोन ना लें, क्योंकि ये एक बार भी गिरा फिर इसके बैक पैनल में तो क्रैक आ ही जाना, क्योंकि ये ग्लास का है। तो फ्रेंड्स, मुझे जो सर्विस सेंटर में इसकी रेट बताई गई उसके हिसाब से इसकी डिस्प्ले की 3000 से 3500 तक की, इसकी बैक पैनल 1000 और इसकी कैमरा 1000 की, यानी कि टोटल खर्चा 6500 से 7000 रुपीज़ की थी। इसकी जो प्राइस है वो है 11000 रुपीज़। तो फ्रेंड्स, 7000 रुपीज़ दे के अगर इस फ़ोन को दोबारा रिपेयर किया जाए तो उसमें बहुत ही ज़्यादा लॉस हो जाएगा। उससे अच्छा है कोई नया फ़ोन ले ले। और जो मैंने इसको लोकली बनवाया उसमें मुझे कितना कॉस्ट लगा, इसके डिस्प्ले की 2000 रुपीज़, इसके बैक पैनल 1000 जो कि मैंने ऑनलाइन मंगाया था, और इसकी जो कैमरा है जो कि मैंने ऑर्डर दे दिया है, तो 1000 रुपीज़ की इसकी कैमरा है जो 1 मंथ बाद वो मुझे देंगे। और जिसका बैक पैनल है वो मुझे दोबारा ऑनलाइन ऑर्डर करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, ये इस वीडियो में इतना ही।